Good evening, everyone. Welcome to the session. Today's topic is Password to Happiness. Today's seminar presenter is Mr. Raja Kumar. He is MBA from MDI Gurgaon. He is also CEO of MotivationDrive.com. And he is currently working as manager in Maruti Suzuki India Limited. So we want to thank Mr. Amit Anand Agarwal, Deputy Director, Corporate Relation and Placement, Head Training and Placement Cell, Goel Group of Institutions, for arranging this seminar today. So now let's know more about Mr. Raja Kumar, the seminar presenter. He is currently working as a manager in Maruti Suzuki India Limited. Mr. Raja Kumar has been a child prodigy. He is MBA from MDI Gurgaon. He was a topper in school during board and university topper throughout college life. He is also 3 times awarded by MD of Maruti Suzuki India Limited for overall best performance. He is also awarded from Delhi Police Commissioner for his contribution towards road safety initiatives. He used to offer motivational seminars on stress management, proactive leadership, time management, etc. in institutions like IIT Delhi, GB Pant, IPU, NIFTIM, DU, etc. He used to train 6,000 students every year in Delhi NCR. He used to write motivational articles at www.motivationdrive.com. He is also social media influencer and having 50,000 plus followers across different social media platforms like Instagram, LinkedIn, Facebook, YouTube, etc. So these are some of his achievements. Have a look. So now let's welcome Mr. Raja Kumar. Thank you, Pragya. So I hope all of you are in good health. And thank you so much, Mr. Amit, for arranging this session. So let's see our today's agenda. So we'll know what is the password of happiness or password to happiness. And I'll let you know 2 bonus techniques today. So I have around 150 plus bonus techniques with me. I used to read around 100 plus books on a monthly basis and then used to write whatever those books used to give bonus techniques. So वही सब bonus techniques मैं आपके साथ share करूँगा, उनमें से 2 bonus techniques. Then we'll have a Q&A session and our future sessions के बारे में आपको बताऊँगा मैं आगे. So let's see a story of Swami ji in a college. जैसे ही आपके college में session हो रहे हैं, वैसे ही एक अमेरिका में session हुआ Swami ji का, और Swami ji इंडिया से गए पहली बार, और जब पहली बार वो किसी कॉलेज में गए तो उन्होंने देखा कि काफी लोग बैठे हुए हैं. देखने में सभी लोग बहुत खुश लग रहे थे, बहुत प्रॉस्पेरस लग रहे थे, जैसे आप देख सकते हैं फोटो के अंदर. बट जब स्वामी जी ने पूछा कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी जिंदगी से परेशान हैं, आपके अंदर कोई ना कोई स्ट्रेस है, तो सभी ने हाथ अपना ऊपर उठा लिया कि भाई हम परेशान हैं, हमें हैप्पीनेस की जरूरत है. अब स्वामी जी ने कहा कि भाई दूर से देखिए आप, लगता है कि आप लोग ने अच्छा सूट पहना हुआ है, आप लोग प्रॉस्पेरस फैमिली से लगते हैं, बट स्टिल यू आर लैकिंग हैप्पीनेस. फिर स्वामी जी ने कहा कि अच्छा आप में से कितने लोग ये जानना चाहते हैं कि हैप्पीनेस क्या है और कैसे अचीव करना है. तो सभी लोगों का हाथ उठ जाता ऊपर, सब लोग जानना चाहते हैं कि हैप्पीनेस का क्या सीक्रेट होता है. स्वामी जी कहते हैं बहुत ही अच्छी बात है. तो जैसे हमारे इंडिया के अंदर कॉलोनीज होती हैं, सोसाइटीज होती है, वैसे ही अमेरिका के अंदर कई सारे ब्लॉक्स होते हैं. तो उन्होंने कहा कि सिर्फ यहां से 2 ब्लॉक्स दूर एक ऐसी जगह है जहां पे लोग बहुत शांत आराम से बैठे हुए हैं, बहुत खुश हैं और कोई उन्हें शिकायतें भी नहीं है. तो आप में से कौन कौन लोग ऐसे हैं जो इस जगह पे जाना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि कैसे उन लोगों ने हैप्पीनेस अचीव करी, कैसे वो लोग खुश हैं, कैसे वो कभी शिकायत नहीं करते. तो सब लोग
जानने के लिए उत्सुक हो गए कि भाई हमारे सिर्फ दो ब्लॉक दूर ही ऐसी जगह है और हम लोग हर जगह ढूंढ रहे हैं, ऐसे सेशन अटेंड कर रहे हैं। तो स्वामी जी ने कहा कि यहाँ से दो ब्लॉक दूर ना एक सिमेट्री है। अब सिमेट्री का क्या मतलब होता है? सिमेट्री मतलब कब्रिस्तान। तो जैसे ही लोगों ने सुना कि भाई अच्छा सिमेट्री, तो स्वामी जी ने क्या कह रहे हैं, तो लोगों को समझ आ गया क्या कहना चाहते हैं। तो सभी लोगों ने अपने हाथ नीचे कर लिए। अब स्वामी जी ने फिर पूछा कि कौन कौन लोग शांत होना चाहते हैं। अब किसी ने भी हाथ नहीं उठाया। अब ऐसा क्यों, कोई बता सकते हैं? और इस स्टोरी से हमें क्या पता लगता है? तो व्हाट इज द जिस्ट ऑफ दिस स्टोरी, कोई बता सकते हैं ऑडियंस के अंदर? चलिए आप लोग सोचिए, मैं एक वीडियो शेयर करता हूं आपके साथ, अ वेरी इंस्पायरिंग स्टोरी, उसके बाद फिर आएंगे स्वामी जी के ऊपर और आप लोगों से क्वेश्चन पूछेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिस्टर मोटिवेशन। एक बार की बात है, तीन फ्रेंड्स डिसाइड करते हैं कि वह हर साल कम से कम एक बार जरूर मिलेंगे। तीनों फ्रेंड्स अपनी अपनी फील्ड में एक्सपर्ट थे और बहुत बिजी रहते थे। हमेशा बिजी रहने के बाद भी वह साल में एक बार जरूर मिलते थे, पर इस बार उनकी मीटिंग में कुछ अलग बात थी। उन तीनों की उम्र बढ़ रही थी और वह अपनी बढ़ती उम्र को महसूस कर पा रहे थे। तभी पहले फ्रेंड ने कहा, आज हम सभी एक साथ हैं और बहुत खुश हैं, पर हम नहीं जानते कि अगली साल क्या होगा, हम लोग मिल भी पाएंगे या नहीं। तभी सेकंड फ्रेंड हंसने लगता है और कहता है कि तुम अगली साल की बात कर रहे हो, आज हम लोग एक साथ हैं, पर किसे पता कल मेरी आंखें खुलेंगी भी या नहीं। अब वह दोनों तीसरे फ्रेंड की तरफ देखने लगते हैं जो अभी तक चुपचाप बैठा था। थोड़ी देर बाद थर्ड फ्रेंड स्माइलिंग फेस के साथ कहता है कि आप लोग कल की बात कर रहे हो, पर क्या किसी को पता है कि हम अगली सांस ले भी पाएंगे या नहीं। ये कहानी काफी छोटी है, पर आप भी इस स्टोरी के मैसेज को अपनी लाइफ में महसूस कर सकते हैं। हम सभी पहले फ्रेंड की तरह अपनी लाइफ को कई सालों के रूप में देखते हैं और समय धीरे धीरे बीतता जाता है। हम देखते हैं कि हम इतने साल के हो चुके हैं और अभी कई साल बाकी हैं, पर सच बात तो यह है कि शायद हमारे पास कई साल ना हो। हमें लाइफ के हर मोमेंट को खुल के जीना चाहिए, क्योंकि हमें बिल्कुल नहीं पता कि हमारे पास और कितना समय बाकी है। इसलिए जो लोग हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, उनके साथ हमें वक्त बिताना चाहिए और मोमेंट्स इंजॉय करने चाहिए। अपनी सभी ब्लेसिंग्स को काउंट करते रहें और परमपिता परमात्मा को ग्रेटिट्यूड देते रहें। ना जाने कब खर्च हो गए, पता ही नहीं चला, वो लम्हे जो बचा कर रखे थे जीने के लिए। ऑल द बेस्ट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कमेंट कर हमें। हाँ जी, तो कोई बताना चाहेंगे ऑडियंस के अंदर से कि व्हाट आर द की लर्निंग्स फ्रॉम दिस स्टोरी ऑफ स्वामी जी और ये जो थ्री फ्रेंड्स की स्टोरी थी, इनमें क्या कॉमनैलिटी है, क्या कॉमन है इसके अंदर? कोई बता सकते हैं? कोई डरने की बात नहीं है। मान्या, मानसी, मोहम्मद रईस, मिस्टर रयान, मुस्कान, क्या सीखा आपने? मिस्टर राज चौधरी, रवि पांडे, रिया यादव, चलिए अभी बता दिए। मेरी आवाज आ रही है आपको? Are you able to listen me? Yes. Okay. तो आप बताइए कि आपने क्या सीखा? देखिए, there is no right and wrong answer. आपकी जो learning है, बस आप वो बताइए, आप share कीजिए, so that we'll move further or we can connect the dots. Yes. Live in a present. Yes. Very true. We must live in a present. और स्वामी जी की जो स्टोरी थी, what we can understand from Swamiji's story? चलिए मैं बताता हूं आपको। तो जो
स्वामी जी थे, बहुत उन्होंने स्मार्टली बताया कि हमारी लाइफ के अंदर ना, लाइफ के अंदर कई सारे चैलेंजेस आते हैं। हम क्या सोचते हैं कि हमें हैप्पीनेस चाहिए, हम लोगों को बहुत अच्छा अचीव करना है तब जाके हम लोग हैप्पी होंगे, तो ऐसे ऐसे करते करते हम लोग अपनी लाइफ कंप्लीट कर लेते हैं। और क्या होता है, अगर हम अब हमारी डेथ हो जाएगी तो ऑब्वियस ही बात है हमारे सारे पेन्स चले जाएंगे। तो होता क्या है कि लोग सिर्फ ये सोचते हैं कि हमारी कैसे जो डिफिकल्टीज हैं, जो चैलेंजेस हैं, जो हार्डशिप्स हम फेल कर रहे हैं, जो हम फेस कर रहे हैं, वो जल्दी से जल्दी चले जाए। बट लाइफ का नाम ही चैलेंजेस है। अगर आप जी रहे हैं और आपके सामने चैलेंजेस आ रहे हैं, यानी कि आपके सामने ग्रोथ का चांस है, आप ग्रो कर सकते हैं उन चैलेंजेस को ओवरकम करके। और कभी भी आप देखिए, हम कभी भी कोई चीज चूज नहीं करते, जैसे हमने कभी अपने पेरेंट्स को चूज नहीं करा, जब हम पैदा हुए हमने कलर को चूज नहीं करा, ठीक है, हमने कंट्री को चूज नहीं करा, जिस कंट्री में पैदा हुए हम उधर रहते हैं, तो ये सब चीजें हमारे हाथ में नहीं, हम ये सब चीजें कंट्रोल नहीं कर सकते। हम कंट्रोल क्या कर सकते, जो चीज हमारे हाथ में है, जैसे कि सिचुएशन कुछ भी हो, हम लोग अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं, एजुकेशन अचीव कर सकते हैं, एजुकेशन ले सकते हैं, कई सारे कॉलेजेस अपने ये जहां भी कॉलेज में है एक्सीलेंस अचीव कर सकते हैं। स्वामी जी की स्टोरी से हमने ये सीखा। ओके, सो वी ऑल हैव डिफरेंट गोल्स इन डिफरेंट, मतलब लाइफ में होता क्या है, हमारे अलग अलग गोल्स होते हैं। कि देखिए, जैसे एजेड लेडी है, ये सोच रहे हैं कि जो यंग लेडी है मैं वैसा बन जाऊं, जो यंग लेडी है वो सोच रहे हैं कि इफ ओनली आई हैड हर डायमंड्स, उसके डायमंड मुझे मिल जाए। जो यंग लड़का है वो सोच रहा है इफ ओनली आई हैड हिज मनी, और जो जो एजेड मैन दिखाई दे रहे हैं वो कह रहे हैं कि मेरी वाइफ ऐसी होनी चाहिए। तो सबके गोल अलग अलग हैं, हमें क्या करना है, अपने आप को चैनलाइज करना है। और करेक्ट गोल्स, अभी क्या है, हम गलत गोल्स की तरफ चले जाते हैं, और करेक्ट गोल्स की तरफ जब जाएंगे देन वी विल अचीव द सक्सेस। और वो कैसे करना है वो मैं आगे बताऊंगा आपको। अच्छा, अब किसी ने सुना है चामुंडी हिल्स? कहाँ पे है चामुंडी हिल्स? इट्स अ वेरी फेमस टूरिस्ट स्पॉट। ये मैसूर के पास एक बहुत ही अच्छा हिली एरिया है, तो जो भी लोग बैंगलोर जाते हैं, मैसूर जाते हैं, तो दे यूज टू विजिट चामुंडी हिल। बट चामुंडी हिल के आसपास ना एक बहुत मशहूर चीज है कि जब भी कोई दुखी होता है ना इंसान, या तो किसी को कोई छोड़ गया, बहुत चीजें लूज कर दी इंसान ने, तो वो लोग क्या करते हैं, चामुंडी हिल चले जाते हैं, क्योंकि उधर क्या है, फ्रेश हवा मिलती है, इंसान थोड़ा अलग फील करता है। और जब बहुत खुश होते हैं तब भी चामुंडी हिल जाते हैं घूमने के लिए। तो कोई भी सिचुएशन होती है तो मैसूर के लोग या आसपास के लोग कहाँ चले जाते हैं, चामुंडी हिल। वैसे दिल्ली में भी, जैसे मैं दिल्ली से हूँ, दिल्ली में भी एक बहुत मशहूर कहावत है कि भाई अच्छा तुझे तेरी गर्लफ्रेंड छोड़ गई तो चल मुरथल के पराठे खा के आते हैं, अच्छा आपके साथ ऐसा हो गया है, अच्छा आज तो मैं खुश हूँ, आज मेरा प्रमोशन हुआ है, तो चलो आज मुरथल के पराठे खा के आते हैं। तो होता क्या है, हम लोग हर चीज को रिलेट कर देते हैं कि हमें ये इंजॉय करनी है चीज। तो कई लोगों का कुछ गोल नहीं होता कि हर कुछ भी अचीव करा या कुछ भी दुख आया तो यहाँ चलते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें गोल जो है डिफाइन करने हैं अपने, और लॉन्ग टर्म गोल्स पे काम करना है। ये नहीं कि शॉर्ट टर्म कुछ अचीव कर लिया शॉर्ट टर्म में, या शॉर्ट टर्म में कुछ दुख आ गए हमारे तो हम डिप्रेस हो जाएं। अगर हमारे पास लॉन्ग टर्म गोल्स होंगे हमारे पास, तो फिर क्या होगा, हम ये जो शॉर्ट साइटेड नहीं होंगे कभी भी, जो भी चीजें आएंगे हम उसको फेस करेंगे और अपने लॉन्ग टर्म गोल को हमेशा फोकस में रखेंगे। अच्छा, दिस इज ऑल्सो अ वेरी गुड स्टोरी फ्रॉम आर स्क्रिप्चर्स। एक कई जगह बताया जाता है कि एक जैसे इंसान जा रहा था, जंगल से जा रहा होता है, बहुत पुरानी बात है, तो गलती से वो क्या करता है, एक पत्ता पेड़ को साइड करता है और सामने से हाथी आ जाता है। अब हाथी को देख के उसको गुस्सा आ जाता है, हाथी को बहुत गुस्सा आ जाता है उसको देख के, और हाथी एकदम से उसके पीछे पड़ जाता है। अब ये इंसान कहता है भाई मेरी तो इसमें कोई गलती नहीं है, ये मेरे पीछे क्यों पड़ गया, मैं तो शांति से जा रहा था। अब हाथी जब पीछे पड़ जाता है तो ये कहता है कि चलो मैं पेड़ पे चढ़ जाता हूँ। अब पेड़ पे चढ़ जाता है वो। अब पेड़ पे चढ़ने के बाद वो देखता है कि ऊपर तो मधुमक्खियां हैं, और डाल पे जब चढ़ता है तो एकदम से फिसल जाता है, और जो इसकी लताएं होती है पेड़ की उससे लटक जाता है, और नीचे देखता है तो एक कुआं होता है जिसके अंदर से सांप झांक रहे होते हैं। और जैसे ये थोड़ा सा पेड़ हिलाता है ऊपर जाने के लिए, तो एकदम से मधुमक्खी के छत्ता जो है हिल जाता है, और कई सारी मधुमक्खियां सामने आ जाती हैं, इसके काटने लगती हैं। और थोड़ी देर में देखता है तो जो इसकी डाल पे जिसमें लटका होता है वो चूहे काटने लग जाते हैं। बट
ये खुश हो जाता है क्योंकि इसके मुंह में शहद गिरने लगता है। तो देखिए कितनी सारी चैलेंजेस ये फेस कर रहा है। एक तो हाथी इसके पीछे पड़ा है, डाल इसकी कटने वाली है, चूहे काट रहे हैं, जान टंगा हुआ है। अच्छा मिस्टर आलोक आप बताइए, डू यू हैव एनी क्वेश्चन? आई एम नॉट एबल टू हियर यू। आईफोन करके हैं जिन्होंने हैंड रेज करा है। अच्छा कोई क्वेश्चन है यू कैन आस्क। ओके सो लेट्स कंटिन्यू द स्टोरी। तो देखिए कितने सारे चैलेंजेस फेस कर रहा है। फिर इंसान क्या होता है जब चैलेंजेस फेस कर रहा है तो प्लान नहीं करता उससे निकलना कैसे। छोटी सी उसे सुख क्या मिल गया, थोड़ा सा उसे क्या प्लेजर मिल गया, शायद उसके मुंह में गिरने लगा तो वो सब चीजें भूल गया। यही सब चीजें हमारे साथ होती है। कई सारे चैलेंजेस आते हैं बट एकदम से छोटा सा कुछ हो जाता है और हम उसी में खो जाते हैं। जैसे कि आजकल आपने देखा होगा, आजकल जमाना है बहुत फास्ट स्मॉल वीडियोस देखने का। कई लोग मैंने देखा था, अभी मैं न्यूज पढ़ रहा था, कई लोग 6-6 घंटे मौज या फिर टिकटॉक ऐसी जो टिकटॉक जैसी जो कई सारी सोशल मीडिया एप्स हैं वहां पे वो टाइम बिताते हैं, जैसे शेयर चैट हो गया। तो लोग क्या करते हैं थोड़ा सा प्लेजर लेते हैं और प्लेजर लेते लेते टाइम अपना सारा वेस्ट कर देते हैं। तो इस स्टोरी से यही पता लगता है कि हम लोग क्या है प्लान नहीं कर रहे हैं अपना कैसे अपना फ्यूचर ठीक करें। हम लोग बहुत शॉर्ट चीजें देखते हैं और खुश हो जाते हैं कि अच्छा ये अच्छी वीडियो अच्छी वीडियो, और अपना टाइम कहीं ना कहीं खराब कर लेते हैं। इस टाइम को कैसे हमें सेव करना है, कैसे टाइम को मैनेज करना है, वो हमें तब पता लगेगा जब हम अपने गोल डिफाइन करेंगे। ओके सो वील कम एट दी बोनस वन। तो जो बोनस वन मैंने अपने पास नोट करा है, फर्स्ट टेक्निक इज टाइम बॉक्सिंग। आप में से किसी को पता है टाइम बॉक्सिंग का क्या मतलब होता है? एनीबडी, कोई भी स्टूडेंट बता सकते हैं। मैंने कहा कि देर आर नो राइट एंड रॉन्ग आंसर्स। एनीबडी फ्रॉम द आंसर, यू कैन ऑल्सो राइट इन अ चैट। यस सर, हाउ टू मैनेज टाइम? आर यू आस्किंग द क्वेश्चन और गिविंग द आंसर फॉर टाइम बॉक्सिंग टेक्निक? सर, आई एम गिविंग द आंसर। ओके so this is the very good method of managing the time. Very good, thank you. Or koi? Welcome sir. Sir? Yes. Sir, managing time with doing some activities. Yes. This is the best tool for managing the time. But what is this technique? Time boxing. अच्छा आप लोगों में से किसी ने नाम सुना है Elon Musk का? Elon Musk, who is planning to go on a Mars? Yes, sir. Yes, sir. So he's a very famous personality. एक ट्वीट की वजह से उन्होंने क्या, एक ट्वीट से उनकी कई सारी चीजें, या तो स्टॉक अप हो जाता है कई लोगों का, कई जगह स्टॉक जो है डाउन हो जाता है। इतने फेमस पर्सनैलिटी है वो। तो टाइम बॉक्सिंग टेक्निक यूज करते हैं वो। कैसे यूज करते हैं वो? कई सारी कंपनीज चला रहे हैं। कोई बता सकते हैं कि इलॉन मस्क कौन कौन सी कंपनी चला रहे हैं इस टाइम? SpaceX, yes. और ये तो दो ही। Jeep 2। और बताइए। अच्छा बोरिंग कंपनी से आपने किसी ने? बोरिंग कंपनी अमेरिका, हाँ यस बोरिंग कंपनी। तो वो जो सुरंग खोद रहे हैं अमेरिका के अंदर, वो बहुत ही ओके। और तो कई सारी कंपनीज चला रहे हैं और अपने सुपर ह्यूमन टाइम शेड्यूल के लिए वो बहुत मशहूर है। एंड अगर आप पढ़ेंगे ना उनका स्केड्यूल, तो मतलब ऐसा है कि कहीं भी वो टाइम वेस्ट नहीं करते अपना। और ही इज नोन फॉर हिज 100+ hours ऑफ रिगरस एफर्ट। हर वीक वो 100 से ऊपर hours जो है ना अपने काम में लगा देते हैं। तो वो टाइम बॉक्सिंग का यूज करते हैं। देखिए आप लेफ्ट में देखेंगे इजी टाइम बॉक्सिंग सेटअप क्या है। आप 30 मिनट के लिए काम करिए, यू कैन टेक अ ब्रेक ऑफ 5 मिनट एंड देन रिपीट दिस साइकिल फॉर 4 times। तो आप 1 घंटे, जैसे आपने आधा घंटा काम करा, देन यू कैन टेक अ ब्रेक ऑफ 5 मिनट एंड देन यू कैन स्टार्ट योर वर्क फॉर 30 मिनट एंड देन यू कैन अगेन टेक अ ब्रेक। तो ऐसे आपको 4 cycles करनी है और 30 मिनट का ब्रेक लेना है। एंड यू कैन रिलेट इट टू योर स्टडीज ऑल्सो। ये मैं सोचिए कॉर्पोरेट पर्सन ही स्पेंडिंग टाइम इन इंडस्ट्री, सो ये रेलिवेंट नहीं है। इट्स अ वेरी रेलिवेंट टेक्निक। जो मैंने जब अपनी स्टडीज जब मैंने कंटिन्यू करी, तो मैंने ये
अपने लाइफ के अंदर इसको इम्प्लीमेंट करा, तो आप अगर शॉर्ट टाइम के अंदर अपने बाउंड कर लेंगे ना, और या फिर आर ग्लास अपने पास 15 मिनट या आधे घंटे का आर ग्लास आता है, तो आप जैसे ही आप उसको फ्लिप कर देंगे और आप टारगेट बनाइए, मैंने इतना इसमें काम शुरू खत्म करना है, ये टॉपिक मैंने कवर करना है, और फिर ब्रेक लीजिए और फिर इसको फ्लिप कर दीजिए, तो यू विल गेट वेरी गुड बेनिफिट फ्रॉम दिस टेक्निक। तो अपने बड़े बड़े काम को, जैसे आपने आज एक कोर्स खत्म, आपने सोचा कि भाई आज मैं दो चैप्टर खत्म करता हूँ, तो यू व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू स्प्लिट दैट वर्क इन स्मॉल वर्क्स। आपने चार टॉपिक्स में उसको कवर कर दिया और उसको टाइम बॉक्सिंग कर दी कि भाई फर्स्ट मैं ये वाला जो टॉपिक है आई विल कंप्लीट इन 30 मिनट्स, सेकेंड ऑल्सो इन 30 मिनट, तो दो घंटे में मैंने करना है, तो एक साथ दो घंटे नहीं पढ़ना, यू हैव टू स्प्लिट द टाइम और यू हैव टू बॉक्स द टाइम। सो दिस वॉज द फर्स्ट टेक्निक। तो ऐसे ही मेरे पास 150 से ज्यादा टेक्निक्स हैं, तो जो मैं कई सारी बुक्स पढ़ के मैंने ये सब कलेक्ट करी हैं। अच्छा, अब ये बहुत ही अच्छी चीज है, जिसको आप समझेंगे तो इट विल गिव यू एनर्मस बेनिफिट। क्या बोल रहा है ये कोट, वी हैव कॉन्कर्ड आउटर स्पेस बट नॉट इनर स्पेस, वी हैव क्लीनड अप द एयर बट पॉल्यूटेड द सोल। अब जो आउटर स्पेस है ना, हम चांद पे जाने की बात करते हैं, गए हैं, हम मार्स पे जाने की बात कर रहे हैं, बट इनर स्पेस यानी हमारा जो माइंड है, आप देखेंगे स्ट्रेस के, सुसाइड के कितने सारे केसेस हमारे सामने आ रहे हैं। सो व्हाट वी आर डूइंग, वी आर कॉन्करिंग द आउटर स्पेस बट वी आर फेलिंग टू मैनेज द इनर स्पेस आवर माइंड। ऐसे वी हम एयर को तो बहुत क्लीन करने की बात करते हैं, बट हमारी जो सोल है, जो हमारी थिंकिंग प्रोसेस है, इट्स गेटिंग पॉल्यूटेड। वी हैव स्प्लिट द एटम बट नॉट आवर प्रेजुडिस। हमारी जो सोच है, लोगों को लेके कुछ भी सोच होती है, वो प्रेजुडिस हमेशा रहेंगी। हमने एटम तक को स्प्लिट कर दिया है बट अपनी प्रेजुडिस को जो है कम नहीं कर पा रहे हैं। वी हैव हायर इनकम्स बट लोअर मॉरल्स। अब देखेंगे अभी रिसेंटली कई सारे केसेस सामने आए हैं, बहुत अमीर लोग जो हैं उनका कैरेक्टर जो है वो कैरेक्टर में कहीं ना कहीं फॉल्ट कर देते हैं और उनके शेयर भी डाउन हो जाते हैं, उनकी पर्सनैलिटी भी, लोग क्या करते हैं उनको बहुत पसंद करते हैं, उससे पहले जैसे ही पता लगता है मॉरल उनका ऐसा है तो पसंद करना कहीं ना कहीं कम कर देते हैं। ओके, वी हैव बिकम लॉन्ग ऑन क्वांटिटी बट शॉर्ट ऑन क्वालिटी। क्वालिटी ऑफ लाइफ इज गेटिंग रिड्यूस्ड, बट जब तक हम सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन नहीं करेंगे तब तक हम इसका सॉल्यूशन नहीं पा सकते। और सेकंड हम एक और चीज देखते हैं इसके आगे, दीज आर द टाइम्स ऑफ टॉल मैन एंड शॉर्ट कैरेक्टर, जो हमने अभी डिस्कस करा, स्टीप प्रॉफिट्स एंड शैलो रिलेशनशिप्स। अच्छा, मैं जब MBA कर रहा था तो उसके अंदर ना एक टॉपिक बताया जाता है कि वी आर ऑलवेज फोकसिंग ऑन प्रॉफिट, बट आजकल एक नया कंसेप्ट आ रहा है जिसके अंदर हम बात करते हैं प्रॉफिट के साथ साथ अपने पीपल की बात करेंगे और एनवायरमेंट की बात करते हैं। तो जो हमारी रिपोर्टिंग होती है टॉप लाइन और बॉटम लाइन की बात करते हैं, या फिर प्रॉफिट्स रिपोर्टिंग, प्रॉफिट रिपोर्टिंग की बात करते हैं, देन वी स्टार्ट रिपोर्टिंग अदर थिंग्स एज वेल कि भाई हम पीपल के लिए क्या काम करें। प्रॉफिट तो ठीक है, प्रॉफिट आ रहा है, बट ये नहीं कि हम प्रॉफिट को करके कई चीजें हम एक्सप्लॉइट करने लग जाएं या नेचर को हम कितना इंपैक्ट पहुंचा रहे हैं। दीज आर द टाइम्स ऑफ वर्ल्ड पीस बट डोमेस्टिक वॉरफेयर। तो हम ये बात तो कर रहे हैं वर्ल्ड पीस की, बट डोमेस्टिक आप देखते हैं कि घरों में कितनी लड़ाइयां होती हैं, कोई किसी की सुनने के लिए राजी नहीं है। सो दैट इज कॉल्ड डोमेस्टिक वॉरफेयर, मोर लेजर बट लेस फन। कई चीजें हैं हमारे पास, झूले हैं, सब कुछ है, बट फन कहीं ना कहीं कम हो गया। मोर काइंड्स ऑफ फूड बट लेस न्यूट्रिशन। सब चीज सप्लीमेंट बेसिस, सब चीजों में हम सप्लीमेंट डालते जा रहे हैं। फिर दीज आर द डेज ऑफ टू इनकम्स बट मोर डाइवोर्स, और फैंसियर हाउसेस बट ब्रोकन होम्स। हाउस तो हैं बट ब्रोकन होम्स है। इट इज अ टाइम व्हेन देयर इज मच इन द शो विंडो, नथिंग इन द स्टॉक रूम। तो हमारे सामने को तो बहुत कुछ दिखाने के लिए, बट स्टॉक रूम में कुछ नहीं है। ओके, तो आगे हम अभी हैप्पीनेस की बात करें कि परमानेंट क्या हैप्पीनेस के ना कई सारे फॉर्म्स हैं। हर चीज को हम नहीं कह सकते कि टेम्पररी है या परमानेंट है। तो देखिए, अभी हम बात करेंगे, फर्स्ट इज एब्सोल्यूट ऑब्स्टेकल्स टू हैप्पीनेस, फर्स्ट इज डिजीज। ये एब्सोल्यूट ऑब्स्टेकल्स हैं। एब्सोल्यूट ऑब्स्टेकल्स का क्या मतलब हुआ, जो चीजें एब्सोल्यूट हैं, जिसको हम कुछ कर ही नहीं सकते, जैसे डिजीजेज हैं। आप एक डिजीज को कम करेंगे, कोई ना कोई दूसरी डिजीज है। जैसे कि हम कोरोना को कुछ लड़ना शुरू कर दिया, ब्लैक फंगस आ गया, ब्लैक फंगस से कुछ कर रहे हैं तो येलो फंगस आ गया, ग्रे फंगस आ गया, तो डिजीजेस कई सारी आती रहेंगी। तो एब्सोल्यूट ऑब्स्टेकल्स हैं ये। सेकंड, ओल्ड एज। आप देखेंगे कि कोई भी कितना भी अमीर इंसान हो, ही और शी विल डेफिनेटली फेस ओल्ड एज। फिर डेथ, डेथ इज ऑल्सो एन एब्सोल्यूट ऑब्स्टेकल। तो हमें क्या करना है, इससे दुखी नहीं होना है,
हमें इस चीज को एक्सेप्ट करना है कि दीज थ्री थिंग्स आर कॉन्स्टेंट. तो ये चीज होंगी हमारे साथ तो हमें इससे डिस्ट्रेस नहीं होना. बट वॉट इज इन आर हैंड, रिलेटिव ऑब्स्टेकल्स. जो रिलेटिव ऑब्स्टेकल्स हैं हम उसको जो है उसके लिए काउंटर मेजर ले सकते हैं और डेफिनेटली हम फिर हैप्पीनेस को अचीव कर सकते हैं. सो फर्स्ट इज, जिससे पूरा वर्ल्ड जो है जिस चीज को फेस कर रहा है, वंस ओन बॉडी एंड माइंड. अगर हमारा शरीर, अगर इवन हम यंग हैं बट हमारा शरीर जो है वो कहीं ना कहीं डिजीज को फेस कर रहा है क्योंकि हम एक्सरसाइज नहीं करते या हम अच्छे से इम्यूनिटी को बूस्ट नहीं कर रहे हैं. तो हमारी बॉडी हमें क्या करती है, हैप्पीनेस की जगह डिस्ट्रेस देती है. और माइंड, जैसे कि स्ट्रेस, कई लोग स्ट्रेस ले लेते हैं, बात बहुत छोटी होती है बट वो सोच सोच के बहुत, जैसे आज प्रोफेसर ने आपको डांट दिया, आप उसी चीज को लेके बैठ गए, सोचने लगे दिमाग में, बट बात क्या थी, प्रोफेसर तो बोल के भूल गए आपको उस किसी चीज के लिए डांटा, आपने असाइनमेंट कंप्लीट नहीं करा, आप पूरे दिन सोच रहे हैं प्रोफेसर ने ऐसा बोला, वो तो मेरे नंबर काट देंगे, मेरे साथ ऐसा हो जाएगा, मेरा करियर फेल हो जाएगा. अब बहुत छोटी सी चीज को बहुत बड़ा बना देते हैं माइंड के अंदर. तो हमें क्या करना है, बहुत ध्यान रखना है अपनी बॉडी और माइंड का, और वो मैं आगे बताऊंगा आपको क्या क्या मेथड है. ओके, नेचुरल डिजास्टर, दिस इज रिलेटिव. नेचुरल डिस्टर्बेंस आ जाती है, डिजास्टर आ जाते हैं, तो वो रिलेटिव है कहीं ना कहीं, वो हमारी सोच पे डिपेंड करता है हम उसको कैसे डील करना है उसे. थर्ड इज अदर लिविंग एंटिटीज, जैसे कि देखिए मॉस्किटो आ गया, या फिर ऐसे फ्रेंड्स जो आपको जो है परेशान करते हैं, फ्रेंड्स नहीं आपको आपके और ऐसे लोग जो आसपास आपको परेशान करते हैं, दोज आर अदर लिविंग एंटिटीज. अब नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा इन सब चीजों के क्या सॉल्यूशन है. देखिए दिस इज आर बोनस टू. बोनस टू क्या बता रहा है, सर्कल ऑफ कंसर्न एंड सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस. आप में से कोई बताना चाहेगा क्या होता है सर्कल ऑफ कंसर्न और सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस? पहले आप ये बताइए, आपने सुना है सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस क्या होता है? एनीवन? कोई भी बता सकते हैं, आकृति, संभव, अभिषेक गुप्ता, अभिषेक कुमार राय, एनीवन? अनमोल चौहान, आशीष वर्मा, अतुल कुमार, चेतना दीक्षित, दीपेश कुमार, पहले तो बस आप ये बताइए कि हैव यू हर्ड अबाउट सर्कल ऑफ कंसर्न एंड सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस, यस और नो? एंड यू कैन ऑल्सो चैट एज वेल, आप चैट में भी लिख सकते हैं. आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है. देखिए आप लोग शर्माइए मत, बोले जितना आप बोलेंगे उतना आपको इस सेशन से बेनिफिट मिलेगा, और अगर आप रिस्पॉन्स नहीं देंगे तो आप ये चीजें भूल जाएंगे कहीं ना कहीं, और जितना इंटरेक्ट करेंगे उतनी चीजें आपको याद रहेंगी. मान्य श्रीवास्तव, मानसी, यस यस डेफिनेटली यू कैन से, बट योर वॉइस इज ब्रेकिंग. यू कैन राइट इन अ चैट एज वेल, अगर आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है ना, यू कैन राइट इन अ चैट. सर्कल ऑफ कंसर्न एंड सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस मींस इट्स अ चेन ऑफ रेगुलर प्रोसेस. ओके, चेन ऑफ अ रेगुलर प्रोसेस इज सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस, मे बी. ओके, एंड व्हाट इज सर्कल ऑफ कंसर्न? व्हेन वी कंसर्न अबाउट अदर थिंग्स, व्हेन वी कंसर्न अबाउट आवर हेल्थ और आवर रिलेशंस, दैट वी इंक्लूड इन सर्कल ऑफ कंसर्न. चलो मैं किसी और पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ, आई लेट यू नो. और कोई फ्रॉम द ऑडियंस? सर इफ इट गोज बाय द नेम देन सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस वही है सर जो हमारे सराउंडिंग समय अपने चीजों पर अफेक्ट करती हैं, क्या क्या करें क्या ना. यस, दैट इज सर्कल ऑफ कंसर्न. चलिए मैं बताता हूँ, दो तरीके के सर्कल है, यू कैन सी इन अ फिगर एज वेल. तो जो बड़ा सर्कल है दैट इज कॉल्ड सर्कल ऑफ कंसर्न. दीज आर दोज फैक्टर्स विच आर नॉट इन आर हैंड्स, लाइक प्राइस ऑफ पेट्रोल, अदर पीपल्स ओपिनियन, भाई दूसरा इंसान मेरे बारे में क्या सोचता है. भाई हम अपने आप को बहुत ही इंटेलिजेंट मानते हैं, बट दूसरा इंसान तो कह सकता है ना भाई ये तो गधा है,
बट ये तो दूसरे की ओपिनियन है, दैट इज नॉट इन आवर हैंड एंड दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड सर्कल ऑफ कंसर्न, क्योंकि इंसान उसके ऊपर सोचता रहता है कि भाई दूसरे इंसान की क्या ओपिनियन है मेरे बारे में, हु द नेक्स्ट प्रेसिडेंट विल बी, ये सर्कल ऑफ कंसर्न है, इसमें मेरा कोई इन्फ्लुएंस नहीं है. वॉर इन द मिडल ईस्ट, भाई मिडल ईस्ट में वॉर चलती रहती है, वॉर इन इसराइल, हम देख रहे हैं इसराइल के अंदर काफी लड़ाइयां चल रही हैं, तो वो हमारे हाथ में नहीं है, ये हम यहां से बैठ के सोच रहे हैं उसके बारे में. सो दैट इज द सर्कल ऑफ कंसर्न. अदर पीपल्स एक्शन, दूसरा इंसान क्या एक्शन ले रहा है, भाई उस इंसान ने दूसरे इंसान के साथ लड़ाई कर ली, उसने उसको मार दिया, तो इसके बारे में अगर मैं सोचूंगा, इसके बारे में ओपिनियन दूंगा दूसरे लोगों को, सो उससे क्या होगा, मेरा टाइम खराब होगा. एंड दैट्स व्हाई वी डो नॉट हैव कंट्रोल ऑन सर्कल ऑफ कंसर्न. इसका मैंने बहुत ही अच्छा एग्जांपल आपको बताया था, जैसे कि आपके प्रोफेसर ने आपको बहुत डांट दिया, या आपकी मदर ने बहुत डांटा आपको क्योंकि उन्होंने कुछ काम बताया था एंड आपने वो काम करा नहीं, तो आपकी मदर ने डांटा. अब आप सोचने लगे कि भाई मेरी मम्मी जो है ना मुझे बहुत डांटती है, मेरे साथ ऐसा हो जाता है, हमेशा मुझे डांटती है, बहुत ऐसे मुझे अच्छा नहीं लगता, तो क्या चीज वो, क्या वो मेरे हाथ में है चीज, वो नहीं है हाथ में. क्या है मेरे हाथ में, दैट इज कॉल्ड सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस. कोई मुझे मेरे बारे में क्या कहता है, कोई मेरे बारे में क्या ओपिनियन रखता है, अगला प्रेसिडेंट कौन बनेगा, दैट इज कॉल्ड सर्कल ऑफ कंसर्न एंड दैट इज नॉट इन आवर हैंड. व्हाट इज इन आवर हैंड, सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस एंड दीज आर दोज थिंग्स विच आर दोज फैक्टर्स वी कैन कंट्रोल, लाइक आवर वर्ड्स, आवर बिहेवियर, आवर एक्शंस. भाई किसी ने आपको कुछ गलत कह दिया, आपने भी गलत कह दिया, तो हुआ क्या, फिर लड़ाई शुरू हो गई. बट अगर आप अपने सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस पे ध्यान देते, चलिए उसने कुछ कहा, आप थोड़ी देर सोचते कि यार ठीक है, अगर वो ऐसा कह रहा है ना तो वो बेवकूफ आदमी वही है अगर ऐसा कुछ कह रहा है, आपको अपना, आपने क्या करा, अपने आपको स्टेबल कर लिया अपने माइंड को, और आपने रिस्पॉन्स, आपने एकदम से रिएक्ट नहीं करा, आपने रिस्पॉन्ड करा. रिस्पॉन्ड कैसे करा, चल भाई ठीक है तेरा ऐसा सोचना है ना, ओके आप चले जाइए वहां से. तो आपने क्या करा, रिस्पॉन्ड करा, रिएक्ट नहीं करा. रिएक्ट करेंगे तो ये चेन रिएक्शन शुरू हो जाएगी, आप गलत बोलेंगे फिर वो गलत बोलेंगे, तो ऐसी लड़ाई बढ़ती चली जाएगी. एंड दैट इज द मेजर रीजन फॉर ईच एंड एवरी वॉर हैपनिंग इन दिस वर्ल्ड, क्योंकि हर एक इंसान जवाब देना चाहता है हर चीज का, कि भाई ऐसे क्यों कर दिया, आज तो मैं छोड़ूंगा नहीं. बट अगर हम अपने वर्ड्स पे ध्यान दें, अपने बिहेवियर पे ध्यान दें, अपने एक्शंस पे ध्यान दें, देन दिस वर्ल्ड कैन बिकम अ बेटर प्लेस. क्योंकि हर इंसान समझेगा बारे में, दूसरे के बारे में. चल अगर वो ऐसा कह रहा है तो किस सिचुएशन में ऐसा कह रहा है, आप ये सोचिए ना कि अगर उसने ऐसा कहा है कि तो मैं उसके अंदर क्या एक्शन ले सकता हूँ. खुद उसने कहा कि भाई तू इंटेलिजेंट नहीं है, ठीक है, तो आप ये देखिए कि आप क्या क्या ऐसे डिसीजंस लेते हैं अपने लाइफ के अंदर, या दूसरे लोग परसीव करते हैं जिसकी वजह से कि आप गलत हैं, ठीक है, या फिर आप किसी को गलत बोल देते हैं तो आप वो आगे से बंद करिए. सो दैट विल कम अंडर सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस. सो दिस वॉज द बोनस टू फॉर टूडेज सेशन. सर्कल ऑफ कंसर्न एंड सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस, ये बहुत जरूरी है, हमें फोकस करना सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस को. ओके, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं पासवर्ड टू हैप्पीनेस, एंड दिस इज आवर ट्राइड एंड टेस्टेड फॉर्मूला. जो पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, दिस इज रिटन इन डिफरेंट बुक्स एंड दिस इज प्रूवन विद टाइम. ऐसा नहीं कि ये आज आपको, आपने सुना तो आज हेल्पफुल है और कल नहीं रहेगा. दिस इज अ टाइमलेस विजडम. सो फर्स्ट इज जस्ट लाफ. तो लोग कहते हैं कि लाफ थेरेपी भी बोलते हैं. तो आपको क्या करना है कि आपको खुश रहना है. कोई भी सिचुएशन आती है, आपको यह सोचना है कि कैसे वो चीज बेटर और हो सकती है. अगर मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है अभी, तो आप क्या करिए, माइंडफुली उसको, उसके साथ माइंडफुली डील करिए और अपने अंदर खुश रहिए. कई बार क्या करते हैं हम लोग, चीजों को ना अपने माइंड के अंदर ही बड़ा बना लेते हैं. एक्चुअल में चीज छोटी सी होती है, बट हम सोच सोच के उसके बारे में कि भाई आज मैंने ये काम नहीं करा है, आज तो पापा बहुत मारेंगे. बट जो फियर है आपका, फिर उसकी वजह से क्या करते हैं, आप घर ही नहीं जाते. तो आपने फियर को और बड़ा कर दिया. आपको फेस करना है. फेस कैसे करना है, अपने फादर को आपने समझाना है कि पापा देखिए आपने ये बताया था बट मैं ये नहीं कर पाया हूँ, इसका रीजन ये है. तो आपको फेस करना है फियर को. अगर आप जब तक उससे छुपते रहेंगे, बचते रहेंगे, तो आप कैसे सॉल्यूशन निकाल पाएंगे, और आप टेंशन में आ जाएंगे, आपका पूरा दिन खराब हो जाएगा सोचते सोचते. सो दिस इज ऑल्सो अ पासवर्ड टू हैप्पीनेस. अच्छा, एक हमारी सोच कैसे बहुत छोटी हो जाती है ना, इसका एक एग्जाम्पल है, बहुत अच्छी मैंने स्टोरी अभी कुछ टाइम पहले सुनी थी. एक बहुत बड़ा जो है कुआं होता है, बहुत गहरा कुआं होता है, उसके अंदर एक मेंढक रहता है. तो मेंढक बहुत खुश, क्योंकि उसे बहुत ठंडा पानी मिलता है उस कुएं के अंदर,
कई सारे कीड़े मिल जाते हैं क्योंकि मेंढक तो कीड़े खाते हैं, कीड़े वहां पे आते थे आराम से. तो ही इज वेरी हैप्पी विद हिज लाइफ कि भाई मुझे कीड़े भी यही मिल रहे हैं और पानी देखिए कितना ठंडा ठंडा मिलता है. और एक दिन क्या हुआ, बहुत तगड़ी बारिश आई और बाढ़ आ गई. एकदम से एक और मेंढक जो है उसके कुएं में गिर जाता है. अब मेंढक जो है, दो मेंढक हो जाते हैं उस कुएं के अंदर. तो जो पहला मेंढक है वो दूसरे मेंढक से पूछता है, भाई आप ये बताओ, आप बहुत फॉर्चुनेट हो जो आप यहाँ आए हो. क्यों? देखो यहाँ पे ठंडा पानी मिलता है, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ यहाँ अवेलेबल है. देखिए कीड़े, देखिए कितने टेस्टी जो है इंसेक्ट्स है मेरे पास, आपको कहीं जाने की जरूरत. और कभी कभी क्या होता है, ऊपर से देखिए चांद भी दिखता है और कभी कभी सूरज भी दिखता है, तारे भी टिमटिमाते हैं. वो कहता बेवकूफ आदमी, तूने कभी देखा है कि लेक कैसी होती है, देखा रिवर कैसी होती है? वो कह रहा वो क्या चीज होती है. वो कहते जो चीज आप यहाँ देख रहे हो ना, इससे कई गुना ज्यादा अच्छी चीजें बाहर है. हम अपने कोकून के अंदर रह जाते हैं. जैसे हम कहीं कॉलेज में पढ़ रहे हैं तो हम जैसे कि हम सोशल मीडिया पे हैं, अपना टाइम खराब करने लग गए हम लोग. टाइम कैसे खराब करने लग गए भाई, ये शॉर्ट वीडियोस देखने लगे दो घंटे चार. उसकी जगह आप ये देखिए पूरे पूरे वर्ल्ड में क्या चल रहा है, लोग कैसे डिस्ट्रेस को डिस्ट्रेस के साथ डील कर रहे हैं, स्ट्रेस कैसे कम कर रहे हैं. तो आप अगर ऐसी सिचुएशंस को देखेंगे, या अभी क्या है, हम एक छोटे से कुएं में है, भाई मेरे फ्रेंड ने ऐसा कहा, मैंने ऐसा कहा, तो छोटी छोटी लड़ाइयों के अंदर लगे रहते हैं, अपना लाइफ ऐसे पास कर रहे हैं. जबकि हम देखेंगे कि भाई कैसे स्ट्रेस को डील करना है, आप नेट पे सर्च करिए, बहुत यूजफुल वीडियोज है, बहुत स्टडी, अच्छे अच्छे केस स्टडीज हैं. आप में से जो लोग एमबीए कर रहे हैं वो कई सारी केस स्टडीज से आप सीखेंगे कि कैसे लोगों ने चीज ऐसे फेस कर रहे थे, प्रॉफिट्स कम हो रहे थे, सब कुछ कम हो रहा था, कैसे उन्होंने ओवरकम करा, वो कैसे करा. वो अल्टीमेटली यही सॉल्यूशन है उसका कि आपके सामने स्ट्रेस है, सीईओ ने आपको ये बोला कि यू हैव टू इंक्रीज प्रॉफिट्स. तो ये नहीं कि आप स्ट्रेस में चले गए, टेंशन में चले गए, आपको कहीं ना कहीं स्माइल करनी है और फेस करना है फियर को, उसको बहुत ड्रिल डाउन कर देना है. जैसे कि मैंने टाइम बॉक्सिंग टेक्निक बताई आपको. अच्छा सचिन, आप कुछ कहना चाहते हैं क्या? आप बार बार अनम्यूट कर रहे हैं अपने आपको. अगर कोई क्वेश्चन है यू कैन आस्क, अदरवाइज यू कैन म्यूट योरसेल्फ. सचिन कुमार, ओके थैंक यू. तो कहीं ना आप ये मत सोचिए कि दिस इज अ मोटिवेशनल सेमिनार, इसका रेलेवेंस जो हमारी पर्सनल लाइफ से है, दिस इज नॉट एप्लीकेबल फॉर माय प्रैक्टिकल लाइफ, फॉर माय प्रोफेशनल लाइफ. दिस इज आल्सो प्रैक्टिकल एंड आई एम ऑलरेडी इंप्लीमेंटिंग दिस इन माय पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ एज वेल. तो जो फियर है ना, हमें उसे फेस करना है. मेंढक की तरह ऐसे नहीं बैठना कि एक कुएं के अंदर बैठ गए. और होता क्या है, जैसे कि कुछ हमें टारगेट्स मिले, कुछ ये चीज अचीव करनी है, कुछ असाइनमेंट मिले, तो हम खुद ही सोचने लग जाते हैं. बट उसके लिए करना क्या, आगे मैं और बताता हूँ पॉइंट इसके अंदर क्या है. डेली फिटनेस रिजीम, ये नहीं कि भाई मैंने पढ़ाई करनी है तो मैं पढ़ाई में लगाऊं. आई शुड टेक एटलीस्ट 1 आवर फॉर माई फिटनेस. हमें अपनी फिटनेस पे भी ध्यान देना है, डेली एक्सरसाइज करनी है, एक रिजीम बनाना है. सफिशियंट स्लीप लेनी है, एटलीस्ट 7 आवर्स की स्लीप. बहुत प्रैक्टिकली कई जगह साइंटिफिकली प्रूव किया गया है कि 7 आवर्स की जो स्लीप होती है ना, दैट इज सफिशियंट. इससे ज्यादा लेंगे, 10 घंटे सो रहे हैं तब भी आपके टेंशन बढ़ जाएंगी. इससे कम सोएंगे, 6 घंटे 5 घंटे, तब भी आपको पूरे दिन नींद आएगी एंड यू विल नॉट एबल टू फोकस ऑन योर लेक्चर्स. तो आपको सफिशियंट स्लीप लेनी है. एंड दिस इज ऑल्सो पासवर्ड टू हैप्पीनेस. आप अपनी स्लीप को बहुत छोटी चीज मत मानिए. आस्क फॉर हेल्प. हम कई सारी प्रॉब्लम्स में पड़ जाते हैं. तो जो हमारी फैमिली है, जो सोसाइटी है, वो किस लिए बनी है? उस सब चीजों का ना, हम सोसाइटी में जैसे रहते हैं, अपने फादर के साथ रहते हैं, मदर के साथ रहते हैं, फैमिली में रहते हैं, उसका सब बेसिस ही यही है, आस्क फॉर हेल्प. कोई भी किसी चीज में टेंशन में आता है तो पूरा परिवार उसकी हेल्प के लिए आता है. ऐसी स्टूडेंट कम्युनिटी है आपकी, आप हेल्प मांगिए लोगों से कि भाई मैं इस टेंशन में फंसा हुआ हूँ, अब मेरी हेल्प करिए. तो अब जब तक डिस्कस नहीं करेंगे, जब अपनी फैमिली के साथ डिस्कस नहीं करेंगे, आपको हेल्प कैसे देगा कोई? इसलिए आस्क फॉर हेल्प एंड गिव सम हेल्प. ऐसा नहीं कि बस हेल्प लेते ही जा रहे हैं. कभी भी आप अपना हाथ ऐसे नहीं रखिएगा. देखिए मैं आपके लिए आगे के लिए बता रहा हूँ, एज अ प्रोफेशनल. जब आप अभी स्टूडेंट लाइफ से प्रोफेशनल लाइफ में जाएंगे, तब भी हम क्या करते हैं, हम ये मांगते हैं कि भाई हम सक्सेस अचीव करें, वो अचीव करें. बट कभी भी हाथ आप ऐसे नहीं रखिए, अपने हाथ को ऐसे भी रखिए. आपकी जितनी नॉलेज है, एंड दैट्स व्हाई आई एम अरेंजिंग दीज सेशंस फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर डिफरेंट कॉलेजेस. मैं हर साल 6,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स को ट्रेन करता हूँ विद डिफरेंट सेशंस फ्री ऑफ कॉस्ट. तो उससे होता क्या, दिस इज फॉर माई पर्सनल सेटिस्फेक्शन. जो चीज मुझे पता है वो मैं अपने तक ही रख लूंगा तो क्या होगा,
सिर्फ मैं अकेला ही रह जाऊंगा उस चीज के अंदर, बट जब कई लोगों को पता लगेगा तो पूरी सोसाइटी में ट्रांसफॉर्मेशन शुरू होती है। तो इसलिए गिव सम हेल्प। मैंने पहले हेल्प मांगी, जो मेरे कोचेज हैं उनसे मैंने हेल्प मांगी, नाउ आई फेल्ट दैट आई एम इन अ पोजीशन व्हेन आई कैन हेल्प अदर पीपल ऑल्सो, आई कैन हेल्प अदर प्रोफेशनल्स, अदर स्टूडेंट्स ऑल्सो, सो दैट्स व्हाई आई एम ऑफरिंग द हेल्प लाइक दीज, लाइक आई एम अरेंजिंग दिस सेशन पासवर्ड टू हैप्पीनेस। आई एम ऑल्सो रिकॉर्डिंग डिफरेंट वीडियोज ऑन माई यूट्यूब चैनल। अब आपको एक हमारा लिंक भी दिया जाएगा यूट्यूब चैनल का, जहाँ पे हम डेली बेसिस पे, आप वीकली देखेंगे हमारी दो बायोग्राफीज आती हैं, कैसे डिफरेंट पर्सनैलिटीज ने जो अचीव करा है, वो कैसे अचीव करा है। और जैसे मैंने आपको भी पीछे स्टोरी दिखाई, ये भी स्टोरी मैंने रिकॉर्ड करी है। तो सिर्फ आस्क मतलब सोच पूछना ही नहीं है सिर्फ हेल्प के लिए, हमें हेल्प करनी भी है लोगों की। फोकस ऑन व्हाट्स गोइंग राइट। अब क्या है, कई सारी मुसीबतें एकदम से आ जाती हैं, ये आ गई दिक्कत, वो आ गई दिक्कत, आज तो ये दे दिया, एग्जाम आने वाले हैं, बट आई शुड फोकस ऑन राइट थिंग्स ऑल्सो। ये नहीं कि चैलेंजेस ही देख रहे हैं, फियर्स ही फेस करें, बाद में आई शुड फोकस ऑन थिंग्स विच आर गोइंग राइट। क्या चीजें कैसे ठीक जा रही हैं चीजें, देखिए आप देख सकते हैं कि अच्छा, अगर बॉस मुझे, अगर प्रोफेसर मुझे ये काम दे रहे हैं तो इसका मतलब मेरे अंदर कोई कैपेबिलिटी है, एंड दिस इज अ पॉजिटिव पॉइंट। तो हमें इस चीज पे ही ध्यान देना है। अच्छा, मुझे असाइनमेंट्स मिल रहे हैं तो मैं कहीं ना कहीं कई लोगों से ऊपर हूँ, कि मैं कॉलेज में आ पा रहा हूँ, आई एम डूइंग MBA, आई एम डूइंग BTech, बट कई लोग इसी कंट्री के अंदर एक टाइम की रोटी के लिए भी तरस रहे हैं, बट स्टिल आई एम एबल टू अटेंड दिस वेरी गुड कॉलेज। सो इसलिए फोकस करना बहुत जरूरी है सही चीजों के ऊपर भी। एट इज फॉरगिव अदर्स। ये देखिए इतनी बड़ी मतलब बात है ना, ये दूसरे को माफ कर देना, किसी ने कोई गलती करी। हम लोग कई बार क्या है, अपने अंदर ही सोचने लग जाते हैं कि यार ये बहुत ही बेकार इंसान है, और एक उसके लिए कोई अपने अंदर धारणा बना लेते हैं कहीं ना कहीं। हमें क्या करना है, फॉरगिव कर देना है, क्योंकि इंसान क्या है ना, कई सारी गलतियां करता है, हम लोग नोट करके बैठ जाते हैं दूसरे की गलती। तो हमें क्या करना है, फॉरगिव कर देना है, उसको माफ कर देना है सामने वाले को, और इससे भी कहीं ना कहीं हैप्पीनेस मिलती है। आप जब देखेंगे ना कि आपके साथ कुछ गलत हुआ, किसी ने गलत करा, आपने उसे पूरे जिंदगी आप सोचते रहे, आपने कहीं ना कहीं उसे एक बार माफ कर दिया, तो देखिए आपके हैप्पीनेस के कई सारे डोर्स आपके लिए ओपन हो जाएंगे। परसिवियरेंस सर, यस सॉरी टू इंटरप्ट सर, सर अगर हम उस इंसान को एक बार फॉरगिव करें और वही मिस्टेक वो बार बार इंसान करता रहे, तो क्या हमें फॉरगिव करना चाहिए? नहीं नहीं नहीं, तब तो बेवकूफी हो जाएगी ना। ये मैं ऐसी कंडीशन के लिए बात कर रहा हूँ जो अब इंसान हमसे या तो माफी मांग रहा है। व्हाट? सिंगल मिस्टेक के लिए। हाँ, सिंगल, देखिए जो इंसान एक बार गलती करता है उसको हम माफ कर सकते हैं, दो बार करता है चलिए गलती कर दो, अगर इंसान बार बार गलती कर रहा है इसका मतलब वो जानबूझ के कर रहा है हमारे साथ ऐसा, और उसके लिए कई सारे एवेन्यूज है, यू कैन गो टू डिफरेंट अथॉरिटीज टू टेक सर्टेन काउंटर मेजर ऑल्सो। ये नहीं कि हमें हर चीज के लिए माफ कर देना है। अच्छा, ये जो चीजें मैं बता रहा हूँ आप इसको जनरलाइज्ड वे में देखिए, बहुत ही स्पेसिफिकली, जैसे कई सारे केसेस, जैसे हम फॉरगिव अदर्स की बात कर रहे हैं या फोकस ऑन व्हाट्स गोइंग राइट, तो राइट मतलब हमारी लाइफ में कई सारे चैलेंजेस आएंगे, उस टाइम पे देखना है और फेस योर फियर्स भी करना है साथ में। ये नहीं कि हम किसी चीज से, किसी इंसान से डरे हुए हैं तो हमें फेस नहीं करना, हमें कहीं ना कहीं लोगों से, इसलिए मैंने बताया पांचों पॉइंट के, आस्क फॉर हेल्प, आपको गाइडेंस चाहिए, एंड दैट्स व्हाई सीनियर्स आर देयर, दैट्स व्हाई योर प्रोफेसर्स आर देयर। परसिवियरेंस क्या होता है, कोई बता सकता है परसिवियरेंस? एनीवन? Perseverance क्या होता है? The efforts that we do to achieve something. Continuously doing same effort each and every day, even after facing several failures, and that is called perseverance. आपकी लाइफ के अंदर आप कुछ टारगेट बनाएंगे ना, आप डेफिनेटली फेल होंगे शुरुआत में। हर किसी को क्या होता है, हर किसी को सक्सेस नहीं मिलती एक बार में, बार बार ये प्रोसेस है, सक्सेस इज अ प्रोसेस। अगर मैंने ये चीज अचीव करी है
अगर मैंने अचीव करा है एम्प्लॉय ऑफ द ईयर अपनी कंपनी के अंदर, तो वो ऐसे ही नहीं एक दिन मैं पहुंचा और सक्सेसफुल हो गया. दिस इज द प्रोसेस. मैं एक बार फेल हुआ, दूसरी बार फेल हुआ, बट फेल होने के बाद मैंने उससे सीखा, इससे ये चीज सीखी, मैंने नोट करा, फिर दूसरे फिर फेल हुआ. बार बार लर्निंग होती गई और उसको मैंने इम्प्लीमेंट करा अपनी लाइफ के अंदर और तब जाके फिर सक्सेस मिली. एंड दैट इज कॉल्ड परसिवियरेंस. और ये आपकी स्टूडेंट लाइफ, हो सकता है फर्स्ट ईयर के अंदर आपके ग्रेड कम आए, हो सकता है आपके परसेंटेज फर्स्ट ईयर में कम आए, बट दैट डजंट मीन कि आप सेकेंड ईयर के अंदर आप बाउंस बैक नहीं कर सकते. यू कैन ऑलवेज बिकम अ टॉपर इन योर कॉलेज एट ईच एंड एवरी सेशन. कोई भी आपका ऐसा नहीं कि आप पिछले सेमेस्टर तक आप फेल हो रहे थे तो आप नेक्स्ट सेमेस्टर में आ सकते. कोई टॉपर जो है वो घर से, देखिए कोई भी इंसान घर से पैदा नहीं होकर आता कि भाई टॉपर ही आ रहा है. वो अपने एफर्ट के साथ बनता है, स्मार्टनेस के साथ बनता है. तो यू कैन ऑलवेज अचीव दैट सक्सेस ऑल्सो. सो वील एंड आर सेशन, जो हमारा मेन टॉपिक था. और अब हम आपको ये बताएंगे कि हमारे और सेशन कौन कौन से होते हैं दैट आई यूज टू कंडक्ट फॉर आर डेली एनसीआर स्टूडेंट. आर्ट ऑफ सेल्फ मैनेजमेंट, हाउ टू मैनेज योर सेल्फ, एंगर मैनेजमेंट. और एंगर जो है कितना ज्यादा आजकल बहुत ज्यादा टॉक्सिक हो चुका है, हम अपने एंगर को कंट्रोल नहीं करते. हाउ टू मैनेज दैट एंगर. पावर ऑफ हैबिट्स, हाउ आर डेली हैबिट्स. लाइक आई हैव एन हैबिट ऑफ रीडिंग फॉर अराउंड 60 मिनट्स ऑन अ डेली बेसिस. अगर मैं 60 मिनट पढ़ रहा हूँ तो ये मैंने एक हैबिट डेवलप करी है ओवर द टाइम. इसकी क्या टेक्निक्स है, बहुत प्रैक्टिकल टेक्निक्स होती है इसके लिए. पावर ऑफ हैबिट्स है हमारे एक सेशन. हाउ टू मेक अ बैलेंस, कैसे लाइफ के अंदर बैलेंस लेके आए. आर्ट ऑफ माइंड कंट्रोल, माइंड बार बार डिविएट होता है, ये चलाऊं ये करूं, बार बार सोचता है भाई आज एग्जाम है, वो उसे छोड़ के कुछ और करने लगता है. हाउ टू कंट्रोल द माइंड. कॉन्सेंट्रेशन एंड मेमरी, हाउ टू इंक्रीज द मेमरी. हाउ टू कॉन्सेंट्रेट ऑन अ सिंगल टास्क. 8 प्रैक्टिकल टिप्स फॉर पॉजिटिव थिंकिंग. क्या प्रैक्टिकल टिप्स हैं. आर्ट ऑफ लिविंग, हाउ टू लिव पीसफुली, ओवरकमिंग फियर. और एक हमारा 8 सेशन का प्रोग्राम होता है डिस्कवर योर सेल्फ, वेयर यू डिस्कवर योर सेल्फ. और इन सब टेक्निक्स का एक जिस्ट चाहिए. सो दीज आर आर सेशंस. ओके, सो वील मूव टूवर्ड द फीडबैक सेशन. प्रज्ञा, कैन यू शेयर द लिंक फॉर द फीडबैक फॉर्म. आप लोग क्या करिए, फीडबैक फॉर्म आप फिल कर दो, जिससे हमें पता लगेगा आप और कौन से सेशन आप लोग अटेंड करना चाहते हैं. तो प्रज्ञा विल शेयर विद यू द लिंक ऑफ द फॉर्म. आप उस फॉर्म के अंदर अपना फीडबैक दीजिए. और आप ये चाहते हैं कि आप कोई और सेशन कराना चाहते हैं हमारे साथ, तो यू कैन गिव द एडवाइज ऑल्सो कि भाई आप इस सेशन पे भी करिए. कोई आपको लगा कि जैसे हमारे 10 सेशन हैं, इसके अलावा आप कुछ और चाहते हैं, तो यू कैन फिल द फॉर्म एंड गिव योर फीडबैक कि कौन सा सेशन आपके लिए बहुत रेलिवेंट है. और अब वी आर नाउ ओपन फॉर Q&A. आप में से कुछ भी क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेटेड, या फिर आप क्या चैलेंजेस फेस करते हैं अपनी लाइफ के अंदर. नाउ वी आर ओपन फॉर अराउंड 5 मिनट्स, 6-10 तक हम डिस्कस करेंगे 5 मिनट के लिए. एनीवन? एक्चुअली अच्छा, उपेंद्र ऑन चैट. सर, कैन यू रिप्लाई ऑन द क्वेश्चन दैट वी वांट गेन डिस्कशन एट फर्स्ट पॉइंट बाय उपेंद्र विश्वकर्मा. जस्ट लाफ, यू वांट टू जस्ट अ मिनट. ओके, जस्ट लाफ के बाद ऊपर बात कर रहे हैं. तो इसको मैंने समझाया है कैसे आपकी सिचुएशन में, आप किसी भी सिचुएशन के अंदर हैं, बहुत सारे चैलेंजेस आ रहे हैं, बट जब तक आप ये डिसाइड नहीं करेंगे ना कि आपको स्माइल करना है या आपको अंदर से खुश रहना है कि अब देखिए चैलेंज, अगर चैलेंज आए हैं तो इसका मतलब हमारे अंदर कैपेबिलिटी है, इसलिए चैलेंज आए हैं. और इसलिए मैंने फर्स्ट स्टोरी ही इसी चीज से शुरू करी है कि जब स्वामी जी वहां पहुंचे तो सब लोग टेंशन में थे, सब लोग ये सोच रहे थे कि भाई हमारे साथ ये चैलेंज आते हैं. बट जब हम अपना पर्सपेक्टिव लॉन्ग टर्म रखेंगे, जिसे बोलते हैं ना ग्लोबल पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव ऐसा रखेंगे जो बहुत चीजें सोच सकता हो. और एक हमारी इंडस्ट्री में एक वर्ड बहुत मशहूर है जिसे बोलते हैं होलिस्टिक अप्रोच. ये सुना है होलिस्टिक अप्रोच क्या होती है? होलिस्टिक अप्रोच का मतलब होता है हम ना किसी भी चीज को बहुत छोटे वे में नहीं देखेंगे. देखिए हमारी इंडस्ट्री में कुछ लॉस हो रहा है, हमारी ये सिचुएशन हो गई, तो हम सिर्फ उसी को नहीं देखेंगे, हम बहुत ब्रॉड पर्सपेक्टिव में देखेंगे, होलिस्टिक वे में देखेंगे कि भाई ये है, इसके ये रीजन हो सकते, इसलिए निकला है. तो जब तक हम छोटी चीज पे फोकस कर पाएंगे तब तक हम खुश नहीं रह सकते.
तो अगर कोई भी चैलेंज आ रहा है ना हमारे पास, तो हमें कहीं ना कहीं अंदर थोड़ा सा स्माइल करना है। अच्छा, आपने देखा होगा ऐसे हमारे कई सारे क्लब बने होते हैं जहाँ पे एजेड लोग जाते हैं और खूब हंसते हैं, आर्टिफिशियली हंसते हैं, तो उससे क्या करते हैं वो मिमिक करते हैं एक तरीके से स्माइल को, ताकि वो एक्चुअल में जब भी कोई चैलेंज आए ना तो वो कहीं ना कहीं मुस्कुराएं और फिर फेस करें। देखिए, मुस्कुराने से कभी भी सॉल्यूशन नहीं निकलेगा, बट यू विल गेट अ होप कि जब आप चीज को सॉल्व कर देंगे तो कैसी फीलिंग आएगी। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप लाफ करेंगे या आप हंसेंगे या स्माइल कर देंगे प्रॉब्लम के बाद तो कहीं ना कहीं जो है सॉल्यूशन मिल जाएगा। सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, आपको एक होप मिल जाएगी। सो दैट इज द रियल मीनिंग ऑफ जस्ट लाफ पॉइंट। ओके, आई होप अगर उपेंद्र आपका और कोई क्वेश्चन है इससे रेलेवेंट देन यू कैन ऑल्सो आस्क, और कोई भी कुछ पूछना चाहे। प्रज्ञा, आप वापस शेयर कर सकते हो लिंक। हाँ जी सर, आई वांट टू आस्क फॉर हेल्प। ओके, आस्क फॉर हेल्प, मीनिंग ऑफ दिस पॉइंट। यस सर। हाँ, दिस इज वेरी सिंपल। हाउ? देखिए, मैंने बताया ना पूरी जो हमारी सोसाइटी है इसका क्या बेसिस है, क्यों हम सोसाइटी के अंदर रहते हैं, क्यों हमारे सब लोग देखिए इंडिया के अंदर मैक्सिमम फैमिली जो अभी भी जॉइंट फैमिली है। जॉइंट फैमिली का क्या मतलब होता है? जब भी एक मेंबर कुछ भी डिफिकल्टी फेस करता है ना, तो सब लोग आ जाते हैं उसकी हेल्प करने के लिए। तो कई बार हम क्या होते हैं ना, हम चीजें शेयर ही नहीं करते। मैं ये प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ, मैं शेयर ही नहीं कर रहा हूँ किसी के साथ, तो होगा क्या, मैं कहीं ना कहीं खुद फेस करने की कोशिश कर रहा हूँ। जबकि अगर मैं अपने नियर एंड डियर वंस को ये चीजें बताऊंगा तो हो सकता है कोई सॉल्यूशन निकाल दे। एटलीस्ट सॉल्यूशन नहीं निकालेगा तो देखिए, बोलते हैं ना कि खुशियां जो है ना बांटने से बढ़ती है, और दुख जो है अगर हम शेयर करेंगे तो वो घटेगा। और मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ कि आप अपने दुश्मन को बता दें या हर किसी को बता रहे हैं, फिर क्या होगा, वो लोग हंसी उड़ाना शुरू कर देंगे। बहुत ही सिलेक्टेड लोग रखिए अपनी लाइफ के अंदर। अगर आप सिलेक्टेड लोग रखेंगे अपनी लाइफ के अंदर तो डेफिनेटली आप जब भी हेल्प मांगेंगे आपको हेल्प मिलेगी। और अगर आप हेल्प नहीं भी मिलेगी ना, वो आपको ये बोलेंगे चल यार कोई बात नहीं, तू बस लगा रहे, कभी ना कभी सक्सेस जरूर अचीव करेगा। एंड दैट इज द रियल मीनिंग फॉर आस्क फॉर हेल्प। सर, बट इसमें ये भी तो हो गया कि अगर हमने चार लोग हैं हमारे इम्पोर्टेंट, हमने उनसे हेल्प मांगी और उनके चार सॉल्यूशंस आए, तो उसमें से कौन सा हमारे लिए बेस्ट सॉल्यूशन है, मतलब वो डिफाइन करना बहुत ही मुश्किल है। बट ये बताइए, अगर चार सॉल्यूशन आए तो एटलीस्ट आई हैव चार ऑप्शंस विद मी। अगर मैं अपने अंदर ही सोचता रहता, हो सकता है मुझे सॉल्यूशन ही ना मिलता। बट मेरे पास चार लोग ऐसे हैं जो चार टिप्स दे रहे हैं, बट करना वही है। देखिए, बोलते हैं ना कि भाई करो, सुनो सबकी बट करो अपनी। आपको सुनना है और आपको ये डिसाइड करना है अपने रैशनल माइंड से कि क्या एक्शन लेना है आपको। अल्टीमेटली डिपेंड ये आप पे ही करता है आपको क्या एक्शन लेना है। बट डिस्कशन से एटलीस्ट आपको ये पता लग जाएगा कि हाँ, ये पॉसिबल सॉल्यूशन। थैंक यू सर, वेलकम। एनी अदर क्वेश्चन? अच्छा, आप लोग ना ये जरूर फॉर्म आप फिल कर दीजिएगा। और जो हमारा चैनल है YouTube के ऊपर मोटिवेशन ड्राइव, इसमें कोई स्पेस नहीं है, एक लिंक भी दिया हुआ है प्रज्ञा ने, यू कैन ऑल्सो ज्वाइन दैट YouTube आर YouTube चैनल एज वेल। क्योंकि क्या है, उसमें आपको ना रोज आपको कहीं ना कहीं नई वीडियो दिखेगी और हमारे जो लाइव सेशन होते हैं वो उस पर आते हैं। ओके, एनी अदर क्वेश्चन? अभी अमित सर हैं क्या अभी ऑनलाइन? Actually, Amit ji is on some other issues. So I am Mr. Indraji. So I am taking care of this webinar session. So you can tell to me. Okay, sure. I just want to take feedback. Yeah, sure. So I think you have shared the link also for that feedback. So yes. You can also fill that link, that form as well. Yeah. Students are also requested to fill that form so that we'll know कि हमें कौन कौन से टॉपिक लेने हैं कि और इधर हम क्या इंप्रूव कर सकते थे। ओके, एनी अदर क्वेश्चन? देखिए, अगर आप क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, मैं इंपॉर्टेंस बताता हूं। जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था, हमारे यहां भी कई सारे सेशन होते थे, तो मैं कई चीजें पूछता था। अगर जब तक देखो पूछोगे नहीं तो आपकी स्पेसिफिक जो प्रॉब्लम है ना वो आपको उसका सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। तो इसलिए आप हो सकता है अभी ना पूछ सके, बट अपने जो फैकल्टी हैं, अपने प्रोफेसर से आप हेल्प लीजिए। आपकी कोई पर्सनल प्रॉब्लम है तो आप अपने नियर और डियर वन से आप पूछ सकते हैं, बट अपने आप को आप रोकिए मत। क्वेश्चन जरूर पूछना है
और आपको लगता है इस सेशन के अंदर आपको ये चीज समझ नहीं आई, जब तक आप पूछेंगे नहीं तो वो क्या होगा, क्वेश्चन जो है ना आपके अंदर ही रह जाएंगे और फिर आप ये सेशन भूल जाएंगे, कल फिर क्लास शुरू हो जाएगी, परसों फिर क्लास हो जाएगी और फिर कहीं ना कहीं आप ये सेशन भूल जाएंगे। तो जब तक आप नहीं पूछेंगे तो कहीं ना कहीं आप पीछे रह जाएंगे। सो आई थिंक वी कैन कंक्लूड द सेशन नाउ, अगर आप सबने फॉर्म भर दिया है। सो आई वॉन्ट टू थैंक मिस्टर अमित सर एंड होल फैकल्टी ऑफ गोयल ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन। सर कैन वी हैव अ ग्रुप फोटोग्राफ, कैन वी हैव अ ग्रुप फोटोग्राफ। आई रिक्वेस्ट ऑल द स्टूडेंट्स जस्ट स्विच ऑन योर कैमरास, all the students just switch on your cameras so that I can click the photograph. Still some more, yeah, all the students just switch on your cameras. Okay, so thank you, Mr. Raja and Dr. Pragya. So thank you so much for the session. It was so interactive session. And hopefully we will just continue with other session on next day also. So thank you so much, Mr. Raja. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Take care, everyone. Take care. Bye. Okay, best of luck, students. Thank you. Thank you so much. Thank you, sir.